जैसा कि हम सब जानते हैं कि मौसम बदल रहा है और इस बदलते मौसम में कफ, कोल्ड, फ्लू, वायरल इन्फेक्शन पीक करने लगे हैं। तो इस बदलते मौसम में हमें अपने छोटे बच्चों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। हेलो डियर पेरेंट्स, myself Dr. Rishi Kathoria, consultant pediatrician and neonatologist at Motherland Hospital, Noida. So today I'll be sharing some important tips that you should follow during this changing season. सबसे पहले अपने बच्चों को अच्छे से हाइड्रेटेड रखें। उन्हें समय समय पर पानी, फ्लूइड्स, सूप्स, नींबू पानी, नारियल पानी एक्सेट्रा देते रहें। ज्यादा मोटे कपड़े पहनाने से बेटर उन्हें लेयर्स में क्लोथिंग करें, ना ज्यादा ठंडा ना ज्यादा गर्म। उनके खाने में विटामिन सी रिच फ्रूट्स लाइक ऑरेंजेस, गुआवा, आंवला एक्सेट्रा ऐड करें। हाथों की साफ सफाई पे भी ध्यान रखना बहुत जरूरी है। आग से खेल के, स्कूल से या वॉशरूम यूज करें, उसके बाद उनके हाथों को अच्छे से सोप से धुलवाएं। और एक बार डायरेक्टली गर्मी से ठंडे एसी वाले रूम में लेके ना जाएं। सडन टेम्परेचर चेंजेस की वजह से बच्चे इजीली बीमार पड़ जाते हैं। ये छोटी छोटी सावधानियां रखें एंड आपका बच्चा पूरा सीजन हेल्दी, एक्टिव और स्वस्थ रहेगा। थैंक यू।